एक और वंस मोर आगे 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 थोड़ा आगे आओ थोड़ा आगे आओ। ये पूरा हिंदुस्तान देख रहे हो लाइव में, देखो अभी आप, ये पूरा हिंदुस्तान देख रहा लाइव में है ना। बोलो बढ़िया। शंकर जी आप जाओ, शंकर जी आप जाओ, आपको हटाओ आप अपना नाम बताओ। सुरेश। हाँ? सुरेश। कुछ जोर बोलो, माइक पे बोलो। सुरेश नाम हमारा। अच्छा ठीक है, चलो। आगे आओ, थोड़ा आगे आओ सुरेश, बटी ना आओ। हाँ बोलो, लाइव वीडियो हो। ये सुरेश है, एक लोकल हमारे नाकली के एक बहुत बड़ा कलाकार है। इसकी आवाज में सरस्वती बैठी हुई है ना, और आप सुनना, मजे लेना। हाँ सुरेश। डमरू बजाया भोलेनाथ ने, सारा कैलाश पर्वत मगन हो गया। ऐसा डमरू बजाया भोलेनाथ ने, सारा कैलाश पर्वत मगन हो गया। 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 ऐसा डमरू बजाया भोलेनाथ ने, सारा कैलाश पर्वत मगन हो गया। डमरू को सुनी कर गाना दिया, गाना दिया संग राधा दिया, गाना दिया संग राधा दिया। सारे संगियों का मन मगन हो गया। ऐसा डमरू बजाया भोलेनाथ ने, सारे सखियों का मन भी मगन हो गया। ऐसा डमरू बजाया भोलेनाथ ने, सारा कैलाश पर्वत मगन हो गया। सारा कैलाश पर्वत मगन हो गया। ऐसा डमरू बजाया भोलेनाथ ने, सारा कैलाश पर्वत मगन हो गया। डमरू को सुनी कर गणपति चले, गणपति चले संगी कार्तिक चले, गणपति चले संगी कार्तिक चले। थोड़ा मैया का मन मगन हो गया। ऐसा डमरू बजाया भोलेनाथ ने, थोड़ा मैया का मन मगन हो गया। ऐसा डमरू बजा
डमरू बजाया भोलेनाथ ने सारा कैलाश पर्वत मगन हो गया। डमरू को सुनी कर रामाजी आए संग लक्ष्मण भी आए, रामाजी आए संग लक्ष्मण भी आए। मैया सीता का मगन हो गया, ऐसा डमरू बजाया भोलेनाथ ने। सीता मैया का मगन हो गया, ऐसा डमरू बजाया भोलेनाथ ने। सारा कैलाश पर्वत मगन हो गया, सारा कैलाश पर्वत मगन हो गया, ऐसा डमरू बजाया भोलेनाथ ने। सारा कैलाश पर्वत मगन हो गया, सारा कैलाश पर्वत मगन हो गया, सारा कैलाश पर्वत मगन हो गया। यार एक और सुनाओ यार, एक बढ़िया और सुना दो। आप सब सुनना चाहते हो ना? जो लाइव आप सब सुनना चाहते हो वहां से है। ये जो आपकी गांव की प्रतिभा है, इस समय पूरा देश में लाइव कर रखा है और लगभग इस समय 122 लोग पूरे हिंदुस्तान से देख रहे हैं लाइव में। तो आप सब चाहते हो कि एक गीत और हो जाए? ऐसे नहीं, जोर से बोलो। एक गीत और हो जाए, पूरा देश देख रहा है, कई बड़े बड़े लोग इस समय देख रहे हैं, है ना? गौरव व्यास, जयंतीलाल जी। तो मैं चाहता हूं कि एक अच्छा सा गीत, ये प्रतिभा गांव में छुपी है। शहरों को घमंड है अपने उन लोगों पर जो पब्लिसिटी के द्वारा अपने आप को हाईलाइट करते हैं, लेकिन ये इनको कोई पब्लिसिटी नहीं चाहिए। 100 रुपये गोपी भाई। हाँ देते एक गीत और आप सभी चाहते हैं? वहां से मैसेज आ रहे हैं बहुत सारे कि सुनना चाहते हैं। करीब इस समय लगभग मैं देख रहा हूं 250 लोग और लाइव आ चुके हैं देखने के लिए, 250 लोग। तो एक गीत और हो जाए। थाने अभी बाबा रामदेव जी का चल रहा है, मेला लगा हुआ है, तो मैं चाहता हूं कि थाने घोड़लियो मंगवाए। आप सब सुनना चाहते हो? ऐसा नहीं, जोर से। आदरणीय सरपंच साहब अपने गणवेश में, पूर्ण गणवेश में पधारे हैं, आपका हार्दिक स्वागत। और इस ड्रेस में कई बार डर लगता है। 3 स्टार ये हमारे आप देख रहे हैं ऑन लाइव। लगभग सरपंच साहब इस समय हिंदुस्तान से करीब, अब मैटर आ गया, 350-400 लोग देख रहे हैं लाइव। तो मैं स्वागत कराता हूँ। रुक जाओ शंकर जी, रुक जाओ, जल्दबाजी मत करो, मैंने ध्यान है स्वागत कराना। तो मैं चाहता हूँ कि थाने घोड़लियो मंगवाए एक अच्छा सा गीत। भाई सुरेश नाम है ना? चलो सुरेश एक सुना दो। मन घोड़ दियो मंगे मारी माँ, मन घोड़ दियो मंगे माँ, मन घोड़ दियो मंगे मारी माँ, मन घोड़ दियो मंगे माँ। अरे घोड़ चढ़ने मुँह मन जासू, घोड़ चढ़ने मुँह मन, अरे घोड़ लियो मंगे मारी माँ, मन घोड़ दियो मंगे मारी माँ, मन घोड़ दियो मंगे माँ, मन घोड़ दियो मंगे मारी माँ, मन घोड़ दियो मंगे माँ। अरे बाल पना में राम देव जी हट की नू हटवारी रे बाबा, हट की नू हटवारी। अरे कैसी हट की नौरी बालक सोच रही माँ थारी रे बाबा, सोच रही माँ थारी। की करीन में समझा अरे की करीन में समझा, लगरी मन में चिंता। मन घोड़ दियो मंगे मारी माँ, मन घोड़ दियो मंगे माँ, मन घोड़ दियो मंगे मारी माँ, मन घोड़ दियो मंगे माँ। अरे घोड़ चढ़ने मन गासो, घोड़ चढ़ने मन, अरे घोड़ लियो मन घोड़ लियो, मन घोड़ लियो मंगे मारे माँ, मन घोड़ दियो मंगे मारी माँ, मन घोड़ दियो मंगे माँ, मन घोड़ दियो मंगे मारी माँ, मन घोड़ दियो मंगे माँ। अरे मेरा देश किनारे साथ करते फुलवावी रे बाबा, करते
मने घोड़ दियो मंगे भद मारी माँ मने घोड़ दियो मंगे माँ मने घोड़ दियो मंगे भद मारी माँ मने घोड़ दियो मंगे माँ अरे रंगी रंगी लोड़नी नूर घोड़ा बाड़करी मंगवा मेरी बाबा बाड़करी मंगवा वे अरे नीली हाथ लगा में बाबजी बड़ी मन मुस्का मेरी बाबा मनी मन मुस्कावे एट लगाई कुंडलिया रे एट लगाई कुंडलिया रे हम देव जी कैसी हारा मने घोड़ दियो मगे भद मारी माँ मारी घोड़ दियो मगे माँ हरी घोड़े चलने मन घोड़ लियो मन दर्द के दिखलायो रे दर्द के दिखलायो अरे दर्द ही अरे दर्द ही मने घोड़ दियो मंगे भद मारी माँ मने घोड़ दियो मंगे माँ मने घोड़ दियो मंगे भद मारी माँ मने घोड़ दियो मंगे माँ अरे घोड़े चलने घूमन जासु घोड़े चलने घूमन जा अरे घोड़ लियो मने घोड़ लियो मंगे मारी माँ मने घोड़ दियो मंगे भद मारी माँ मने घोड़ दियो मंगे माँ अरे धरती में परसों दिखलायो रामदेव अवतारी रे बाबा रामदेव अवतारी हरिदास शोक सुनावे बाबा जी सुन लो अर्ज हमारी रे बाबा सुन लो अर्ज हमारी अरे हिबड़ा ने संत दिलवा हिबड़ा ने संत दिलावे हमनी जामाई बनिया मने घोड़ दियो मंगे भद मारी माँ मने घोड़ दियो मंगे माँ मने घोड़ दियो मंगे भद मारी माँ मने घोड़ दियो मंगे माँ हरी घोड़े चलने घूमन जासु घोड़े चलने घूमन जा अरे घोड़ लियो मने घोड़ लियो अरे घोड़ लियो मंगे मारी माँ मने घोड़ दियो मंगे भद मारी माँ मने घोड़ दियो मंगे माँ मने घोड़ दियो मंगे भद मारी माँ मने घोड़ लियो मंगे माँ मने घोड़ लियो मंगे माँ वाह सुरेश को 1100 रुपये मेरी तरफ से सुरेश जी को